आज हम लोग पढ़ेंगे डिज्नीलैंड पेरिस के बारे में। बच्चों, आपको तो पता ही होगा कि हांगकांग में डिज्नीलैंड है, लेकिन क्या आपको पता है कि पेरिस में भी डिज्नीलैंड है, जिसको हम फैंटेसी लैंड के नाम से भी जानते हैं। चलो टेक्स्ट पे चलते हैं। सी पेज नंबर 85। लेट अस विजिट द फैंटेसी लैंड। चलो चलते हैं फैंटेसी लैंड की सैर पे। मिकी माउस एंड डोनाल्ड डक आर बोथ डिज्नी कैरेक्टर्स। मिकी माउस एंड डोनाल्ड डक दोनों ही डिज्नी कैरेक्टर्स हैं। डिस्कस इन पेयर्स योर फेवरेट डिज्नी कैरेक्टर एंड वाई यू लाइक इट। तुम्हारा फेवरेट डिज्नी कैरेक्टर कौन है और तुम उसे क्यों लाइक करते हो, ये ग्रुप में डिस्कस करो। अच्छा बच्चों, मेरी फेवरेट डिज्नी कैरेक्टर मिनी माउस है। आपका फेवरेट डिज्नी कैरेक्टर कौन सा है, कमेंट करके मुझे बताइए। नाउ नेक्स्ट पेज, पेज नंबर 86। सी डी टू। ऑब्जर्व केयरफुली द पार्क गाइड टू डिज्नीलैंड पेरिस। डिज्नीलैंड पेरिस पार्क जाने के लिए जो गाइड यानी कि मैप है, उसे ध्यान से देखें। स्टडी द फैंटेसी लैंड इन द मैप केयरफुली एंड रीड डिस्क्रिप्शन अबाउट इट्स डिफरेंट पार्ट्स। बच्चों, मैप में फैंटेसी लैंड को ध्यान से देखें और उसके डिफरेंट पार्ट्स के बारे में जो डिस्क्रिप्शन दिया गया है उसे पढ़ें। फैंटेसी लैंड के 13 पार्ट्स हैं, तो शुरू करते हैं। C1, स्लीपिंग ब्यूटीज कैसल। इट इज़ द फेयरी टेल कैसल एट द सेंटर ऑफ डिज्नीलैंड पार्क। स्लीपिंग ब्यूटी कैसल डिज्नीलैंड पार्क के सेंटर में है। इट शोज ओल्ड स्टाइल टेपेस्ट्राइज एंड स्टेंड ग्लास विंडोज रिलेट द स्टोरी ऑफ स्लीपिंग ब्यूटी। इसमें पुराने ज़माने का टेपेस्ट्रीज यानी कपड़े में डिफरेंट चित्र बने हुए हैं और रंगीन कांच के विंडोज हैं, जो स्लीपिंग ब्यूटी जो स्टोरी है उससे रिलेट करते हैं। ये कैसल एक ड्रैगन जो कि 27 मीटर हाइट का है, उसका घर है। स्लीपिंग ब्यूटी की स्टोरी क्या है, चलो अब देखते हैं। Forest of thorns shall be his tomb. Born through the skies on a fog of doom. Now go with a curse and serve me well. Round Stefan's castle, cast my spell. Shall you deal with me, O Prince, and all the powers of hell? Thank you.
sword of truth flies swift and sure, that evil die and good endure. Theater. Here you can enjoy the show based on Disneyland characters Winnie the Pooh and friends too. यहाँ पे Winnie the Pooh और उसके friends का show देख सकते हैं. Great entertainment for children. ये बच्चों के लिए बहुत अच्छा एक entertainment show है. चलो बच्चों, अब हम Winnie the Pooh के कुछ adventures को देखते हैं. Deep in the 100-acre wood, Christopher Robin and his friends have had many wonderful adventures. Come now, and I'll show you. One day, while Pooh was on his way to Christopher Robin's, he became so very hungry that his mind began playing tricks on him. All he could think about was honey. Yet still he walked, and he walked, until honey couldn't honey any honey. Honey, honey, Christopher, Christopher, Christopher. Everything is honey, everywhere I see. Everything is honey, and that's quite all right with me. I am a bear of little rank. I can't explain why everything will be changing to the favorite snack of Winnie the Pooh. Oh, what a sight, oh, what a dream. Dive in the wonderful, honeyful stream. Swimming in the honey, swimming far and wide. Open up my mouth and let the honey flow inside. Ooey and gooey and very sweet. Eat and eat, then repeat. Suddenly I'm in a honey boat. It doesn't matter where we float. Whoa! Because everywhere is honey, there's a honey pool. He's just made of honey, so I guess I'll eat him too. If everything is honey, and I am what I eat, I must be made of honey. And life is very sweet. And though Pooh's mind could easily be fooled, his mouth could not. Bother. And he was quickly reminded that unfortunately everything was not made of honey. Oh, Pooh would have... D3, Puppet Show. Follow another Fantasyland character as Puppet. यहाँ पे हम लोग Disneyland के एक और character Pinocchio से मिलते हैं. Watch it turning into a little boy at the end of an adventure. हम लोग देखेंगे ये Pinocchio एक adventure के बाद कैसे एक छोटे बच्चे में बदल जाता है. अच्छा बच्चों, आप Pinocchio के बारे में तो जानते ही होंगे, जो बार बार झूठ बोलता था
और हर झूठ के साथ उसकी नाक लंबी होती जाती थी। चलो बच्चों, अब हम देखते हैं पिनोकियो की स्टोरी क्या। Once upon a time, there lived a carpenter named Geppetto who felt very alone because he was a widower and had no children. One fine day, Geppetto decided to make a toy doll out of pine wood. It was so beautiful that he gave him a name, Pinocchio. Mm-hmm. While Geppetto slept that night, a blue fairy appeared. Knowing how much the old man wanted a son, the fairy granted him his deepest desire. Pinocchio would take on life. But if he wanted to become a real boy, he'd have to behave, be sincere, and be generous. Because Pinocchio was made of wood, he didn't have a conscience, and he needed a little bit of help to distinguish right from wrong. Luckily, he met a talking cricket that offered to lend him a hand. The next morning, Geppetto woke up to see that his doll was alive. He couldn't believe it. Without thinking twice, the old man sent the boy to school so that he'd become clever, and made Pinocchio promise he'd behave. On the way to school, Pinocchio came across two other boys who were going to see a puppet show instead of going to class. Feeling curious and ignoring the cricket's advice, he skipped class and went to see the show. When the puppeteer saw Pinocchio, he imagined how rich he could become by having a show whose star was a live puppet. He quickly captured Pinocchio and made the puppet work for him. Pinocchio wept, regretting what he'd done, and the blue fairy came to help him. The boy told her that he'd been captured on his way to school when, suddenly, his nose began to grow. The blue fairy explained to Pinocchio that his nose would grow each time he lied, as this was part of the spell. She decided to give him a second opportunity and freed him from the cage the puppeteer had put him in on one condition. He could never lie again. Pinocchio felt very ashamed. If Geppetto saw his long nose, he'd know the boy had lied. He decided to hide on an island called Toyland, where children played all day long, and there was no school. What Pinocchio didn't know was that after breaking books and eating candy, the boys and girls on Toyland were turned into donkeys. By the time Pinocchio realized this, it was too late. He had grown donkey ears. Pinocchio decided he'd never return home because he'd never be able to be a good boy. Sad and disheartened, he asked the blue fairy for one last wish, for his father to forget him. Meanwhile, Geppetto had gone out to sea in search of Pinocchio. Suddenly, an enormous whale surfaced, causing a huge wave. From the shore of the island, Pinocchio saw that his father was in danger, and he dove into the water to save him. But the whale swallowed Geppetto, Pinocchio, and the cricket. Inside the whale, the cricket had a great idea: to light a bonfire. The smoke of the flames tickled the gigantic animal, and it sneezed so hard that the trio was shot out of its mouth, free at last. Pinocchio had saved both Geppetto and his cricket friend. Because he was made of wood, he had no problem floating. Then, something magical occurred. The blue fairy appeared to make good on her promise. She made Pinocchio a real boy. By risking his life for others, he proved that his heart was not made of wood after all. C4. Enjoy a ride. Here you can enjoy a ride. It is a ride worthy of King Arthur and his knights. बच्चों, किंग आर्थर एक काल्पनिक ब्रिटिश लीडर थे
जिन्होंने ब्रिटेन को बाहरी आक्रमणकारियों से बचाया था। नाइट्स मतलब वीर योद्धा जिन्होंने उनका साथ दिया था। सी 5 पीटर पैन्स फ्लाइट। हियर यू विल मीट पीटर पैन एंड हिज फ्रेंड्स इन अ मैजिकल वॉयज टू नेवर नेवर लैंड। नेवर नेवर लैंड की एक जादुई यात्रा में तुम मिलोगे पीटर पैन और उसके दोस्तों से। नाउ लेट्स जंबो द फ्लाइंग एलिफेंट। फ्लाई ओवर फैंटेसी लैंड टुगेदर विद द फेमस बेबी एलिफेंट। फैंटेसी लैंड को आप फेमस बेबी एलिफेंट जंबो के राइड से भी देख सकते हैं। नॉट रिकमेंडेड फॉर चिल्ड्रेन अंडर वन ईयर। ये एक साल के नीचे के बच्चों के लिए नहीं है। सी 7 मैड हैटर्स टी कप्स। द मैड हैटर्स हैज कॉर्डियली इन्वाइटेड यू टू वन ऑफ हिज इनफेमस टी पार्टीज। मैड हैटर आपको सादर निमंत्रण करता है अपने इनफेमस टी पार्टीज में। द मैड हैटर एलिस इन वंडरलैंड का एक सुपर विलन है जिसके हैट यानी कि टोपी के अंदर बहुत सारे गैजेट्स स्टोर्ड रहते हैं। ये एक साइंटिस्ट भी है जो अपने शिकार को अपने बस में करने के लिए उसके दिमाग को अपने कंट्रोल में ले आता था। यू विल बोर्ड अ जायंट टी कप बिफोर स्पिनिंग ऑफ इन टू द गार्डन। बगीचे में घूमने से पहले आपको एक बड़े से कप में चढ़ना होता है। ये एक राइड है जिससे आप एलिस इन वंडरलैंड का पूरा व्यू ले सकते हैं। सी 8 इट्स अ स्मॉल वर्ल्ड। ये फ्रांस टेलीकॉम द्वारा बनाया गया है। इट इज अ क्लासिक सॉन्ग लविंगली संग बाय द चिल्ड्रेन ऑफ द वर्ल्ड इन देयर नेटिव लैंग्वेजेस। ये एक क्लासिक सॉन्ग है जिसको विश्व के हर एक कोने से आए हुए बच्चे अपनी अपनी मातृभाषा में बहुत सुंदर से गाते हैं। इट गिव्स द मैसेज ऑफ कल्चरल यूनिटी एंड हारमोनी। ये कल्चरल यूनिटी और हारमोनी का मैसेज देता है। बच्चों ये भी एक राइड ही है जिसमें आप म्यूजिक का भी आनंद ले सकते हैं। चलो बच्चों हम भी लेते हैं इस म्यूजिक का आनंद। Thank you.
bleiben Sie sitzen während der ganzen Fahrt und nicht rauchen, bitte. Danke. Bienvenue à bord de It's a Small World. Pour votre voyage, pour votre sécurité, veuillez rester assis et garder bras et mains à l'intérieur du bateau. Ne fumez pas à bord et n'utilisez pas votre nage. Merci. Welcome to It's a Small World. Remain seated at all times and please no smoking. You need me or somebody to be with. Hold up, stop and let me.
a peaceful cruise through miniature scenes from fairy tales. यहाँ पे इस राइड के थ्रू से बच्चे फेरी टेल्स के छोटे छोटे सीन्स को देख के प्रफुल्लित हो सकते हैं. सी 10 डम्बोज मेरी ट्रेन अ चार्मिंग ट्रिप ऑन बोर्ड. यहाँ पे आप डम्बो के मेरी ट्रेन में चढ़ के एक मज़ेदार ट्रिप का आनंद ले सकते हैं. इट्स नॉट रिकमेंडेड फॉर चिल्ड्रेन अंडर 1 ईयर. 1 साल से छोटे बच्चों के लिए ये राइड नहीं है. C11 एलिस मेज. एक हेजमेज यानी भूल भुलैया जो बना है डिज्नीलैंड के एलिस इन वंडरलैंड के कैरेक्टर्स को लेके. इसके 2 सेक्शन हैं. एक में एलिस के एडवेंचर्स के बारे में दिखाया जाता है उसके क्वीन ऑफ हार्ट से मिलने के पहले, और सेकेंड पार्ट में उसकी भेंट होती है क्वीन ऑफ हार्ट से. इस मेज का लक्ष्य है क्वीन ऑफ हार्ट के कैसल तक पहुँचना. 12 फैंटेसी फेस्टिवल स्टेज. ये फैंटेसी लैंड में एलिस मेज के नेक्स्ट में ही है. यहाँ पे आप मिकी माउस के साथ मिल सकते हैं. यहाँ पे शेड्यूल वाइज प्रोग्राम होते हैं. डिज्नी रेल रोड फैंटेसी लैंड स्टेशन प्रेजेंटेड बाय मैकडोनल्ड्स राइड टू डिस्कवरी लैंड. ये
मैकडोनल्ड के द्वारा प्रेजेंटेड एक राइड है डिस्कवरी लैंड यानी कि फैंटेसी लैंड में जाने के लिए। मेन स्ट्रीट यूएसए एंड फ्रंटियर लैंड बोर्ड स्टीम ट्रेन, यहाँ पे स्टीम ट्रेन में चढ़ के जर्नी स्टार्ट कर सकते हैं एक रिकॉर्डेड आवाज़ के साथ जो आपको यहाँ के लैंडस्केप के बारे में बताती है। वर्ड मीनिंग्स, कैसल किला, नंबर 2 टेपेस्ट्रीज कपड़ा जिसमें चित्र बना हो, 3 स्टेन्ड ग्लास रंगीन कांच, नंबर 4 रिलेट संबंध स्थापन करता है, नंबर 5 एडवेंचर साहसिक कार्य, नंबर 6 वर्दी योग्य, नंबर 7 नाइट सुरभि, नंबर 8 वॉयज जल यात्रा, नंबर 9 रिकमेंडेड सिफारिश, नंबर 10 मिस्ट बीच में, नंबर 11 क्रूज समुद्र पर्यटन, नंबर 12 मिनिएचर छोटे आकार का, 13 ऑन बोर्ड सवार, नंबर 14 मेज भूल भुलैया, नंबर 15 हेज बचाव, नंबर 16 शेड्यूल्स अनुसूची। आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस। नंबर 1 हाउ मेनी पार्ट्स इज द फैंटेसी लैंड डिवाइडेड इनटू। आंसर द फैंटेसी लैंड इज डिवाइडेड इनटू 13 पार्ट्स। क्वेश्चन नंबर 2 व्हाट ऑल कैन वन सी इन द फैंटेसी लैंड ड्यूरिंग विजिट टू द पार्क। आंसर ड्यूरिंग विजिट टू द पार्क वन कैन सी द फॉलोइंग। नंबर 1 स्लीपिंग ब्यूटीज कैसल, नंबर 2 थिएटर, नंबर 3 पपेट शो, नंबर 4 एंजॉय अ राइड, नंबर 5 पीटर पैन्स फ्लाइट, नंबर 6 जंबो द फ्लाइंग एलिफेंट, नंबर 7 मैड हैटर्स टीकप्स, नंबर 8 इट्स ए स्मॉल वर्ल्ड, नंबर 9 अ पीसफुल क्रूज, नंबर 10 अ चार्मिंग ट्रिप ऑन बोर्ड, नंबर 11 एलिस मेज, नंबर 12 फैंटेसी फेस्टिवल स्टेज, नंबर 13 डिज्नी रेल रोड फैंटेसी लैंड स्टेशन। नंबर 3 द पार्क कंसिस्ट ऑफ एंटरटेनमेंट प्रोग्राम्स शोज एंड राइड्स व्हिच पार्ट ऑफ द फैंटेसी लैंड अट्रैक्ट्स यू द मोस्ट। आंसर द राइड मैड हैटर्स टीकप्स अट्रैक्ट्स मी द मोस्ट एज इट इज सो थ्रिलिंग टू स्पिन ऑफ टुगेदर विद द कप्स एज वेल एज सो वंडरफुल टू हैव अ होल व्यू ऑफ एलिस इन वंडरलैंड वाइल राइडिंग इट। बच्चों मुझे फैंटेसी लैंड में मैड हैटर्स टीकप्स बहुत पसंद है, आपको अगर और कुछ पसंद है तो आप वो भी लिख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 4 Name the rides which are not recommended for children under 1 year. Answer. The rides which are not recommended for the children under 1 year are Number 1. Jumbo, the flying elephant. And number 2. A charming trip on board. Question number 5. Pick out 5 famous fiction characters that you happen to meet. Answer. The 5 famous fiction characters that I happen to meet are Mickey Mouse, Minnie Mouse, Donald Duck, Daisy Duck and Alice. बच्चों Alice in Wonderland मेरा forever favorite cartoon रहा है। मैं इन 5 फेमस कैरेक्टर से मिल चुकी हूँ, आप अगर और कोई कैरेक्टर से मिले हैं तो आप उनका नाम भी लिख सकते हैं। बाय बच्चों।